वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइज़ आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो गाइज़ अभी सुबह के 8:30 बज गए, 9 बजने में आ गए और अभी हम खेत की तरफ आए। और आज आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा धुंध आई है, चारों तरफ कोहरा ही कोहरा हो रहा है, बिल्कुल कुछ दिख नहीं रहा है। अभी थोड़ा कम हुआ है क्योंकि सूर्य भगवान निकले हैं बाहर, तो ठंडा ठंडा मौसम है अभी तो। और कल हमारा साइलेंसर बाहर तो नहीं निकला, तो वो तो हमने रात भर पानी में डाल रखा था। देखते हैं आज क्या होता है उसका, और अगर फिर नहीं खुलेगा तो उसके बाद हम आंसर लगेंगे या फिर अभी ऐसे ही लगा देंगे और फिर बाद में देखेंगे उसका काम, उसको कब खुलवाना है। तो ठीक है, अभी हम आपको दिखाते हैं किनोवा का क्या हालत है हमारी। ये रात भर पानी में पड़ा था, अभी हमने इसको बाहर निकाला है। हमने देखो एसिड डाला था, ऐसे ऐसे छप गया एसिड ही। ये देखो पूरा वाइट वाइट हो गया है, तो ऐसा आता है कंपनी से। ये गर्म हुआ तो इस कारण से हो गया। गाइस ये घर पे तो खुला नहीं, तो अभी हम इसको लेके जा रहे हैं खुलवाने के लिए। देखते हैं वहाँ खुलता है नहीं खुलता। अगर नहीं खुलेगा तो फिर ख़त्म काम, फिर इसके बाद में नया डलवाएंगे पूरा, तब देखेंगे। फिलहाल चलते हैं। और ट्रैक्टर में प्याज भर लिए, तो इनको भी अब मंडी लगाना है, तो डीजल भी लाना है। दोनों काम करके आते हैं, साथ में शुभम जाएगा। तो गाइस फाइनली साइलेंसर खुल गया है, अब आएगा मज़ा। तो गाइस फाइनली खुल गया, तो अब इसको लगाने की बारी। अब से हमारा घी पाइप लगेगा, लेकिन अभी एक इसमें दिक्कत है, हमारे इसमें पैकिंग नहीं लाना पड़ेगा। तो अभी तो इसको बिना पैकिंग ही लगाएंगे। गाइस फाइनली साइलेंसर लग गया, तो अभी बारी है इसको स्टार्ट करने की। बोनेट पकड़ता एकदम। पैकिंग लांगना पड़ेगा। तो गाइस अभी इसमें पैकिंग नहीं है, थोड़ी आवाज़ अलग है, थोड़ी यहाँ से हवा लीक होगी। तो गाइस अभी हम निकल रहे हैं मंडी के लिए, ट्रैक्टर है रेडी, तो चलते हैं। ऊपर से कुछ ऐसा लग रहा है अभी ट्रैक्टर मस्त शानदार। तो गाइस आपको आवाज़ कैसी लग रही है कमेंट करके बताना। अभी आपको रोड पर सुनाएंगे इसकी आवाज़। तो गाइस फाइनली मंडी आ गए, तो अभी हम यहाँ प्याज खाली करेंगे और हम निकल जाएंगे घर, क्योंकि अब तो लेट हो गए। तो अब तो नीलामी बंद हो गई होगी, तो कल ही होगी, फिर कल आ जाएंगे। और जॉन डियर गया हमारा खाली करने के लिए, हमको छोड़ गया इधर। कहाँ गया वो बड़ा गया इस ट्रैक्टर का। और आपको ट्रैक्टर की आवाज़ कैसी क्या लगी कमेंट करके बताना हमें। तो काफ़ी मेहनत भी लगी साइलेंसर खोलने में, फिर बाहर ही खुलवाना पड़ा, घर पे तो खुला नहीं हो। ठीक है, मिलते हैं हम आपसे खाली करने के बाद। तो गाइस फिलहाल अब निकल गए मंडी से, तो चलते हैं घर और फिर मिलते हैं आपसे हम घर जाने के बाद।